हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू माय चैनल। आज बहुत ही इम्पोर्टेंट टॉपिक के बारे में हम डिस्कस करेंगे, जो कि जो माइंस में कॉम्बिनेशन ऑफ डंपर जो ट्रांसपोर्ट होता है, ओर हो या वेस्ट हो, उसी के बारे में हम डिस्कस करेंगे। तो फ्रेंड्स, जो डंपर और टिपर जो माइंस में हम यूज करते हैं वो डीजीएमएस अप्रूव होना चाहिए। कौन सा सर्कुलर? ना डीजीएमएस सर्कुलर नंबर 5, टेक्निकल सर्कुलर ऑन डेटेड 13/10/2010। ये जो टेक्निकल सर्कुलर डीजीएमएस 5 के हिसाब से जो भी माइंस में डम्फर और टिफर यूज होगा वो डीजीएमएस अप्रूव होगा। तो फ्रेंड्स, ये पहले इसका हिस्ट्री समझते हैं। तो देखा गया कि जो भी डम्फर हम लोग माइंस में यूज कर रहे हैं, बहुत ही एक्सीडेंट हो रहा है। वो एक्सीडेंट को एनालिसिस करके देखा गया कि डिफरेंट डिफरेंट कॉजेस ऑफ एक्सीडेंट। ना क्या कॉज हो सकता है? ना कॉलिजन आइदर ड्यू टू हेड ऑन और हेड टू टेल। कॉलिजन हो जा रहा था, बहुत ही टिपर चलता है, तो हेड टू हेड या हेड टू टेल कॉलिजन हो जाता है डम्फर टिपर के द्वारा। फेलियर ऑफ ब्रेक, बहुत ही ये माइंड से ये ग्रेडियंट में रहता है तो वो ब्रेक फेलियर भी हो सकता है। ओवर स्पीडिंग, वो ओवर स्पीडिंग भी मतलब एक मेजर कॉज ऑफ एक्सीडेंट होता है कि ड्राइवर लोग ओवर स्पीडिंग ओवरटेक करके चला जाता है, जैसे तुरंत ही लोड करेंगे। उसके बाद भाई रिवर्सिंग, रिवर्सिंग में कुछ दिखा रहता है, वो ऑटोमेटिक अनुमान करके रिवर्स करता है, तो उसी में भी एक्सीडेंट हो जाता है। फायर, फायर जो पहले केबल और स्लीव्स जो यूज हो रहा था, होसेस यूज हो रहा था, उसी के चलते अगर ज़्यादा टाइम चला तो उसी में भी फायर लग सकता था। ड्राइविंग ऑफ व्हीकल व्हाइल बॉडी स्टिल रेज, मतलब डाला को अनलोड कर दिया और डाला को नीचे नहीं किया और गाड़ी चलाया, चलाने के बाद क्या जो ओवर लाइन रहता है उसमें लग के भी बहुत मेजर एक्सीडेंट होता है। और शॉर्ट सर्किट ड्यू टू प्रॉब्लम इन ऑटो इलेक्ट्रिकल सिस्टम, ऑटो इलेक्ट्रिकल सिस्टम में बैटरी और जो लाइट, इसमें शॉर्ट सर्किट होकर भी फायर हो सकता था। तो वही सब कारण के लिए बहुत ही एक्सीडेंट हुआ। तो डीजीएमएस सर्कुलर के हिसाब से 5 जो डीजीएमएस नंबर 5 वो टेक्निकल सर्कुलर निकला कि मिनिमम 20 सेफ्टी फीचर्स माइंस में चलने के लिए हर टिपर डंपर में होना चाहिए। तो फ्रेंड्स, एक के बाद हम डिस्कस करेंगे इसका क्या काम है। तो पहला है सेफ्टी फीचर्स, ना केबिन गार्ड एक्सटेंशन। वो क्या है? आप टिपर देखेंगे, जो पहले टिपर था कि उसका कैनोपी, जो ऊपर का जो कैनोपी रहता था छोटा रहता था, अभी क्या किया कि ना पूरा ऊपर आगे तक ले जाएंगे। क्यों? ना कैनोपी शैल बी कवर ऑपरेटर कवर फुल्ली, क्योंकि कभी भी एक्सावेटर में हम लोड देंगे तो कभी बोल्डर फोल्डर छिटक कर स्कैटर होकर ऑपरेटर को लग सकता था। तो इसीलिए तो ऑपरेटर को बचाने के लिए वो एक्सटेंशन और केबिन किया गया। उसके बाद क्या हुआ? एग्जॉस्ट ब्रेक, एज ए ग्रेडियंट के हिसाब से मैं देखा कि ब्रेक फेलियर में आपको बताया था, जो ब्रेक फेलियर के लिए जहाँ भी ग्रेडियंट रहता है और स्लिपरी कंडीशन में रहता है तो ये एग्जॉस्ट ब्रेक आपका काम करता है। उसके बाद फ्रेंड्स, थर्ड क्या हुआ? ना ऑडियो विजुअल अलार्म। ये क्या है? ना ऑडियो विजुअल अलार्म, जब आप गाड़ी रिवर्स करेंगे तो आपको ऑडियो प्लस विजुअल दोनों एक आवाज़ होगा, तो कोई भी आदमी पीछे में रहेगा, गाड़ी रिवर्स हो रहा तो साइड हो जाएगा, इसीलिए उसको ऑडियो विजुअल अलार्म बोलते हैं। उसके बाद क्या फ्रेंड्स? प्रोविजन ऑफ 2 ब्रेक्स, एक ब्रेक और फेल हो जाता है तो दूसरा ब्रेक आपको काम में आएगा। ये पार्किंग ब्रेक, ये सब ब्रेक 2 ब्रेक रहता है। उसके बाद फिफ्थ नंबर क्या? प्रोपेलर शाफ्ट गार्ड, जो नीचे में शाफ्ट रहता है टिप्पर का, वो अगर कभी कुछ प्रॉब्लम हो गया तो उसका आक्रस एक गार्ड टाइप का रहता है कि वो उसमें रह जाएगा, नीचे नहीं लगेगा, मतलब मिट्टी में नहीं लगेगा, तो उसको गार्ड करने के लिए प्रोपेलर शाफ्ट गार्ड। उसके बाद फ्रेंड्स, 6 नंबर बॉडी लिफ्टिंग लॉकिंग अरेंजमेंट। मैं जो बोलता हूँ, जो बहुत ही एक्सीडेंट हुआ, डाला उठा के वो अनलोड किया और डाला को नीचे नहीं किया, वो चला जाता था, तो इसीलिए ये बॉडी लिफ्टिंग लॉकिंग अरेंजमेंट होता है। ए हुटर अलॉन्ग विद इंडिकेटर, इंडिकेटर के एक आगे में रहता है, अगर आपको देखे होंगे टिपर के सामने अगर आपका डाला उठा होगा तो वो फिगर में देता है कि आपका डाला उठा हुआ है, तो उसी के हिसाब से ऑपरेटर क्या करेगा, डाला को डाउन करे, उसके बाद ही गाड़ी फॉरवर्ड करेगा। उसके बाद 7 नंबर सेफ्टी फीचर्स क्या? फायर सप्रेशन सिस्टम, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है। कभी भी फायर हो जाता है, कोई भी कारण के लिए फायर हो सकता है, इसीलिए आपको पास एक जो फायर सप्रेशन सिस्टम रहता है तो उसी में आप फायर बुझा सकते हैं। वो सेमी ऑटोमेटिक रहता है, कोई अभी लेटेस्ट मॉडल में ऑटोमेटिक फायर सप्रेशन एंड सप्रेशन सिस्टम रहता है, AFDS जो बोलते हैं, वो
ऑटोमेटिक क्या करता है, उसका बल्ब जो सेंसर होने के बाद वो बल्ब खोल जाता है और जो एरिया फायर लगा है उसको बुझा देता है। उसके बाद ब्लाइंड स्पॉट मिरर। ब्लाइंड स्पॉट मिरर हमको देखिए टिपर का सामने बड़ा बड़ा एक ठो मिरर लगा हुआ है, तो उसी को ब्लाइंड स्पॉट जो पीछे वाला पर्सन को देखने के लिए जो नॉर्मल मिरर में नहीं रहता है वो मिरर में दिखता है। उसके बाद जो फायर रेजिस्टेंस होसेस, पहले जो यूज हो रहा था जो यूज हो रहा था वो फायर रेजिस्टेंस नहीं था, लेकिन टू डिक्रीज द चांसेस ऑफ फायर अभी फायर रेजिस्टेंस होने लगना ही लगना है। उसके बाद फायर रेजिस्टेंस इलेक्ट्रिक वायर जो भी शॉर्ट सर्किट रहता कर रहा था, जो आपका लाइट में जो बैटरी में जो भी यूज होता हो रहा है, सब फायर रेजिस्टेंस वायर स्लीव्स होसेस सब फायर रेजिस्टेंस होना चाहिए। उसके बाद टर्बो चार्जर का ये बहुत ही हीट होता है, जब आपको टिपर चला बहुत ही घंटा, ये टर्बो बहुत हीट रहता है, तो उसको कोटिंग भी करते हैं कि वो डिक्रीज द चांसेस ऑफ फायर नहीं होने के लिए उसको कोटिंग भी कुछ रहते हैं जो पाइप में। उसके बाद बैटरी कट ऑफ स्विच, मतलब आपका पास बैटरी कट ऑफ स्विच रहेगा, क्योंकि बैटरी की प्रॉब्लम में कुछ फायर हो जाता है, तो डिक्रीज द चांसेस ऑफ फायर का पास में एक स्विच रहता है, उसको कट कर मतलब स्विच लगाने से वो बैटरी कट ऑफ हो जाता है, तो जो फायर होना है अपना टोटल बॉडी में वो नहीं होता है। उसके बाद रिट्रो रिफ्लेक्टिव रिफ्लेक्टर, एट नाइट क्या करते हैं, नाइट में चलाने के लिए आप हर तरफ तो लाइट नहीं रहता है, तो देखिए बॉडी साइड में आपको येलो कलर का स्ट्रिप चारों तरफ लगाता है, तो वो क्या है, कोई भी टिपर आया मतलब वो अंधेरा में चल रहा है, लेकिन वो किसी लाइट अगर पड़ जाता है उसका ऊपर, तो वो दिखाई दे रहा है कि ये टिपर टाइप का दिख रहा है, मतलब ये विजिबिलिटी के लिए यूज होता है। सीट बेल्ट रिमाइंडर, ये ऑपरेटर सेफ्टी के लिए है कि आप अगर सीट बेल्ट नहीं लगाते हैं तो रिमाइंडर देगा को आप सीट बेल्ट नहीं लगाए हैं, तो आप एक लाइट इंडिकेटर रहता है कि सीट बेल्ट लगाने के लिए अलर्ट करता है। उसके बाद क्या है ना, प्रॉक्सिमिटी वार्निंग डिवाइस, वो क्यों यूज करते हैं ना, ये 2 to 3 मीटर्स आप अगर एक डंपर चला रहे हैं, टिपर चला रहे हैं, 2 to 3 मीटर में कोई भी ऑब्स्ट्रक्शन रहेगा तो ये वार्निंग डिवाइस देगा, तो वो अलर्ट कर देता है। अगर कोई मतलब ऑन माइंडफुली कुछ हो, मतलब ऑपरेटर ऑपरेटिंग कर रहा है, तो वो अलर्ट कर देता है कि कुछ ऑब्स्ट्रक्शन है साइड में, लेफ्ट साइड में 2-3 मीटर डिस्टेंस हो सकता है, राइट साइड में हो सकता है, फ्रंट में हो सकता है। वो रियर विजन सिस्टम, मतलब ये रिवर्सिंग करने के लिए कैमरा लगा हुआ है, मतलब इजी में रिवर्स करने के लिए एक कैमरा लगा, पीछे में एक तो कैमरा लगता है और उसका डिस्प्ले बोर्ड रहता है आपका ड्राइवर के पास, तो वो रिवर्स जब करता है उसको असिस्ट करता है। तो अभी वो 4 व्हीलर में नॉर्मल में ये सब सिस्टम चालू हो गया है। ऑटो डिपिंग, ये नाइट में अगर चलेगा तो ऑटो डिपिंग सिस्टम, जैसे नॉर्मली हम लोग कार ये में ऑटो डिपिंग हम खुद करना पड़ता है, लेकिन ये ऑटो डिपिंग सिस्टम रहता है, तो क्या फ्रंट में कोई भी आपका व्हीकल आ रहा है तो वो एक बार सेंसर कर दिया कोई व्हीकल आ रहा है तो ऑटो डिपिंग कर देगा, तो विजिबिलिटी के लिए क्लियर हो जाएगा। टेल गेट प्रोटेक्शन, जो डम्फर या टिपर का पीछे में एक तो कुछ पोजीशन निकाल के रखना है, जो कि वो मतलब कोई पीछे से हेड ऑन टेल जो कॉलिजन हो रहा था वो पहले वो बार से टकराएगा, नहीं पूरा डायरेक्ट डाला से टकराएगा। उसके बाद 19 लोड इंडिकेटर, पहले क्या था लोड कितना दे रहा है क्या नहीं कर रहा है, कंडक्टर गाड़ी है वो बहुत ही लोड देता है, वो ग्राइडिंग में चल नहीं पाएगा तो टप्पल हो सकता है, एक्सीडेंट कर सकता है, तो इसीलिए लोड इंडिकेटर कितना है, उसका परमिशन कितना है वो इतना ही लोड देगा, ओवरलोडिंग हो जाएगा तो इंडिकेट कर देगा कि ज़्यादा टन लोड हो गया है। उसके बाद लिमिटिंग स्पीड डिवाइस, ये सबसे इम्पोर्टेंट है। लिमिटिंग मतलब ये इलेक्ट्रिकल मीन्स व मैकेनिकल मीन्स वो आपका स्पीड को एज पर मैनेजमेंट डिसाइड करेगा, 30 किलोमीटर आवर से डंपर नहीं चलेगा और 20 किलोमीटर आवर से डंपर नहीं चलेगा, एज पर वो मतलब मैनेजमेंट ये उसको फिक्स किया जाता है लिमिटिंग डिवाइस को, और उसी से वो ट्राई करने से भी ड्राइवर वो नहीं कर चला पाएगा उससे ज़्यादा स्पीड, तो ये एक ठो कंट्रोल डिवाइस है। मीन ये कंट्रोल डिवाइस से आपको स्पीड को गवर्न कर सकते हैं। फ्रेंड्स, ये 20 फीचर्स जो है अभी कंपलसरी हो गया है आफ्टर 2010, हर माइंस में अगर कोई भी टिपर डंपर है वोल्वो जो भी चले, ये सेफ्टी फीचर्स अभी रहना चाहिए। फ्रेंड्स, आपको ये वीडियो कैसा लगा आप ज़रूर कमेंट कीजिए, और आपको अच्छा लगा तो लाइक कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। थैंक यू।